हम बात कर रहे हैं स्नोरिंग के बारे में या खराटों की दिक्कत के बारे में। बहुत सारे आजकल देखा गया है कि जवान लोगों में भी बीपी की दिक्कत, कार्डियक प्रॉब्लम्स जो हैं वो बढ़ रही हैं। कई बार हमें समझ नहीं आता कि बंदा फिट है और सब कुछ होने के बावजूद उसमें बीपी या फिर डायबिटीज़ या फिर कार्डियक प्रॉब्लम्स जो है वो क्यों हो रही हैं। तो कई बार इन चीज़ों का कारण जो है वो स्नोरिंग होता है। स्नोरिंग जिसको कि हम आमतौर पर जो है नज़रअंदाज कर देते हैं कि स्नोरिंग तो एक साउंड स्लीप की निशानी है, तो क्या इसकी वजह से कोई प्रॉब्लम तो नहीं होती है। पर अगर आपको सारा दिन थकावट रहती है, आपको नींद ज़्यादा आती है, आप बैठे बैठे सो जाते हैं, आपको टीवी देखते देखते नींद आनी शुरू हो जाती है, तो ये चीज़ें जो हैं हमें ये बता रही हैं कि हमारी स्नोरिंग जो है वो हमारे शरीर पर एक एडवर्स इफ़ेक्ट या फिर एक बुरा असर जो है वो डाल रही है। तो क्या अब सवाल अगला ये होता है कि ये जो खराटे हैं या स्नोरिंग है ये हार्ट से कैसे जुड़े हुए हैं। तो होता क्या है कि जब हम खराटे लेते हैं तो हमारे शरीर में ऑक्सीजन की मात्रा जो है वो कम हो जाती है। इस ऑक्सीजन की मात्रा को कम होने की वजह से एक कंडीशन पैदा हो सकती है जिसको कहते हैं पल्मोनरी हाइपरटेंशन। अब पल्मोनरी हाइपरटेंशन के साथ साथ जो है हमारे शरीर में बीपी बढ़ना शुरू हो जाता है और कार्डियक प्रॉब्लम्स होने की कंडीशंस भी बढ़ जाती हैं। बहुत सारी स्टडीज़ हमें ये बताते हैं कि जिन लोगों के खराटों को कंट्रोल कर लिया गया उनमें हम बीपी की दवाइयों को छुड़वा भी पाए हैं। बहुत सारी स्टडीज़ ये भी बताती हैं कि जो स्नोरिंग है वो मेटाबॉलिक सिंड्रोम करके एक बीमारी है जिसमें डायबिटीज़ भी आती है, उसके साथ भी एसोसिएटेड है। तो बहुत सारे लोग जिनकी स्नोरिंग को कंट्रोल किया गया है उनमें मेटाबॉलिक सिंड्रोम को भी कंट्रोल कर पाया गया है। तो इस तरह हम देखते हैं कि जो स्नोरिंग अपने आप में जानलेवा नहीं है, पर स्नोरिंग की वजह से बहुत सारी जानलेवा बीमारियां जो है वो हो सकती हैं। इसलिए अगर आपको स्नोरिंग है तो आपको जो है अपने नियरेस्ट जो ईएनटी सर्जन है उनको जाकर ज़रूर मिलना चाहिए। स्नोरिंग के लिए जो है हमें आगे ट्रीटमेंट ज़रूर लेना चाहिए ताकि हम स्नोरिंग से ज़्यादा जो जानलेवा बीमारियां स्नोरिंग की वजह से हो रही हैं उनसे बच सकें। अगर आप जालंधर के आसपास हैं तो आप श्रीमन हॉस्पिटल में भी आ सकते हैं जहां पर हम स्नोरिंग का इलाज जो है वो कर रहे हैं। धन्यवाद।